किचन में मसाले ढूंढने में टाइम वेस्ट होता है। ये मैग्नेटिक स्पाइस रैक फ्रिज पर लगाओ और सब ऑर्गेनाइज हो जाएगा। किचन काउंटर पर मसाले बिखर जाते हैं, कैबिनेट में जार ढूंढना मुश्किल, कुकिंग टाइम धीरे हो जाता है। मजबूत मैग्नेटिक डिजाइन फ्रिज या ओवन पर आसानी से चिपक जाता है। 4 पैक स्टोरेज रैक, मसाले करीने से ऑर्गेनाइज होते हैं। जगह बचाने वाला, किचन काउंटर साफ रहता है। ड्यूरेबल मेटल बिल्ड, लंबे समय तक चलने वाला और स्टाइलिश डिजाइन। छोटी किचन, ऑर्गेनाइज्ड कुकिंग और मसालों तक जल्दी पहुंचने के लिए परफेक्ट। अगर आपको स्मार्ट किचन गैजेट्स पसंद है तो वीडियो लाइक करें। कमेंट में बताओ आपके किचन में मसाले कैसे ऑर्गेनाइज होते हैं, और ऐसे उपयोगी प्रोडक्ट रिव्यू के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।